दौलत और अच्छा व्यवहार, ये दोनों ही जीवन में बहुत ज़रूरी होते हैं। वक्त बता देता है कि आपके पास दौलत कितनी है, लेकिन दौलत ये कभी नहीं बता सकती कि आपके पास वक्त कितना है। इसलिए बनना है तो मन से अमीर बनिए, पैसों को क्या आता जाता रहता है। तो अगर आपका व्यवहार लोगों के प्रति अच्छा रहेगा, तो जब पैसा भी नहीं रहेगा आपके पास, तो अपने इसी अच्छे व्यवहार की वजह से लोगों के बीच में जाने जाओगे, और हो सकता है उसी अच्छे व्यवहार की वजह से पैसा फिर से वापस आ जाए आपके पास, है ना।